जय श्री राम। आजकल बारिश का मौसम है, तो जो बारिश का जल होता है ना, वो बहुत ही पवित्र जल माना जाता है। तो अगर किसी भी तरीके से आप लोग फाइनेंशियली परेशान हैं, तो अपने छत पे या बालकनी में एक कंटेनर में, बॉटल में, किसी भी चीज़ में बारिश का पानी को इकट्ठा कर लीजिए और अपने घर के नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर, यानी कि जो भी आपके घर का ईशान कोण है, वहाँ पर उसको रख दीजिए। इससे आपका फाइनेंशियल स्टेबिलिटी आएगी। और अगर किसी भी तरीके से मानसिक रूप में परेशानी है, बहुत ज़्यादा ओवरथिंक करते हैं, नेगेटिव थॉट्स आते हैं, तो वही बारिश का पानी अपनी घर की छत पे रख दीजिए। इससे भी आपके मन का बहुत सारी नेगेटिविटी दूर होगी। थैंक यू। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।